तो आज आप लोग जो है यहाँ पर एक साथ जमा हुए हैं, क्या बात है? सर, आज हमारा साइंस लैब था और हम यहाँ एक्सपेरिमेंट करने के लिए मौजूद हुए हैं कि जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है उसमें हम जब जिंक मेटल डालते हैं तो उससे जो गैस निकलता है वो हाइड्रोजन गैस होता है, और जो हाइड्रोजन गैस में जब हम आग लगाते हैं तो उससे जो पॉप पॉप साउंड निकलता है तो हम उससे समझ सकते हैं कि वो हाइड्रोजन गैस है। और जो हम इतनी चीज़ किताबों में पढ़ते थे वो आज हम प्रैक्टिकली एक्सपेरिमेंट के द्वारा आज करके देखते हैं।